इसकी वजह से 3 लड़कियों ने जॉब से रिजाइन कर दिया। उनको अमेरिका में जॉब लगा था। अमरावती में फ्रूट बेच रही है वो गरीब लड़कियां, फ्रूट। बेरोजगार होने को तैयार है, लेकिन तेरे साथ एक छत के नीचे काम करने को तैयार नहीं है, चमड़ी बाज। मैंने रचना को पूछा ये ट्रिप पे आएगी, पीरियड्स थे, दर्द था बेचारी को, फिर भी आने को तैयार थी। लेकिन जैसे ही उसको पता चला कि जग्गू आ रहा है, उसका मामा मर गया। उसका मामा मर गया। और कमाल की बात मालूम है दोस्त, उसकी माँ का कोई भाई नहीं है। उसकी